हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हमारे पास एक स्प्लेंडर BS6 बाइक आया है जिसका सेल्फ काम है। देख सकते हैं हमने मैग्नेट खोल रखा है। अब चलिए सेल्फ बाहर निकालते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। आप लोग वीडियो में बने रहें। 300 देते तो पूरा खानदान है पिए वो। चैन ये गरारे नहीं खोलते हैं, डायरेक्ट चैन उतार देते हैं। ये देखिए सेल्फ खुल चुका है। अब इसके अंदर देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। ये मालिक बैठा हुआ गाड़ी का। देखिए हम सेल्फ खोल रहे हैं, आप लोग वीडियो में बने रहे। तो नट सब खुल गया, देख सकते हैं। अब सेल्फ बाहर निकालते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। हमको तो अंदाजा लग रहा है कि पूरा कार्बन को चोद के रखा है, घस दिया है। बात सही है कि कार्बन को वाट लगा दिया है, देख सकते हैं। ABCD FZ सब कर दिया है। हाँ देख सकते हैं। 1 पीस सही है, मतलब आधा सही है। 2 पीस तो पूरे ABCD हो गया। अब इसमें सेल्फ कार्बन लगाते हैं। वीडियो में बने रहें ताकि आप लोग भी सीखिए और गाड़ी बनाइए घर बैठल। ये देख सकते हैं हमने कोई दूसरा गाड़ी का ग्लैमर का सेल्फ कार्बन बैठाया है, क्योंकि BS6 स्प्लेंडर में दूसरा कार्बन लगता है तो हमारे पास नहीं है, इसलिए दूसरा एडजस्ट कर दिए हैं। तो देखते हैं कि चलता है कि नहीं। देखिए हम इसको फिटिंग कर रहे हैं अपने ब्लॉक में। वीडियो में बने रहे। अगर हमारे चैनल में आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। आप लोग को चेक करके दिखा देते हैं कि वो चलता है या नहीं। देख सकते हैं ये चल रहा है। अब इसको इंजन में फिट करते हैं। फिर उसी तरह कज करके आप लोग डाल सकते हैं। ले बैठाओ। हाँ सुन की रंडी नहीं हो सकता। देखिए हम लगा दिए हैं सेल्फ। अब ये आर्मेचर कवर लगा देते हैं। आर्मेचर कवर लग गया। ये न्यूट्रल लाइट वायर देख सकते हैं यहाँ पे फिट होता है, तो सबको पता है। लगा दिए हैं फटाफट इसमें। तो इसे फटाफट नट इंस्टॉल करते हैं आप लोग। नहीं फिर खोजिएगा शैलेश बाइक दादा को। होल्डर सब में फिट कर दे। ये देख सकते हैं सब हमने बारी बारी कोड घुसा दिए हैं। आप लोग को अब सेल्फ चेक करके दिखा देते हैं चालू करके। हाँ रुको, ताकि सेल्फ ले रहा है कि नहीं। देखिए लचा भी लचा चालू करेंगे। टकाटक हो गया, देख सकते हैं। चलिए ठीक है, मस्त है, मस्त जबरदस्त। चलिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय।